Hello everybody, welcome to our channel, our health and wellness. So today we are going to discuss about foods to protect from cold and cough. कोल्ड एंड कफ से प्रोटेक्ट करने वाले फूड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो कौन से फूड्स हमें लेने चाहिए जिससे हमें सर्दी खांसी जल्दी से ना पकड़े। तो आपका आ जाता है इसमें गार्लिक, जिंजर, जिनसेंग, टोमेटोज, योगर्ट, ब्लूबेरीज, प्लेंटी ऑफ वाटर, ऑरेंजेस, टोमेटोज, सैल्मन, डार्क चॉकलेट, ब्रोकली, ऑलिव ऑयल, ग्रीन टी, स्पाइनच, एग्स एंड एप्पल्स। तो अगर आप रेगुलरली इन फूड्स को लेते हैं तो आपको आसानी से सर्दी और खांसी नहीं होंगे।